السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المكين الكريم. لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بعد توحید کے متوالو شمع رسالت کے پروانوں و صفاجہ کے چاہنے والوں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانے، آئیے آغاز گفتگو سے قبل ہمارا مل کر انتہائی خلوص و محبت کے ساتھ امت خضرہ کی جانب لو لگا کر حضور آقا نامدار مدینے کے تاجدار ہم غریبوں کے غم غصار جناب رحمت مجتبیٰ محمد مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کی قسمنا میں درود و سلام پر زرانہ پیش کرے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد المعادل جود و لکرم و آلہی و اصحابہ و بارک وسلم. اے مدد مرجی اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد طب القلوب دوائیہ و عافیت الابدان و شفائیہ و عمر الابصار و ضیائیہ و آلہی و اصحابہ دائما ابدا. حصول برکت کے لیے ایک بڑی تمسل صلات القابلہ وصلت السلام تعالیٰ علی سیدنا محمد الذی تحل به الوقت تنفرج به النور وتؤت بالحوائج تنال بالرغاد وحسن الخواتم ويصفص الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه كل لمحة ونفس بأدب كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله. حضرات، پچھلے جمعہ حضرت سیدنا موسیٰ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے ذکر خیر سے متعلق ہم نے سماعت کیا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے آپ کو دریا میں ڈال دیا تو آپ کا دل بڑا بے قرار ہو گیا. جب آپ کو خبر ملی کہ اس تابوت کو فرعون نے اٹھا لیا ہے، لہٰذا آپ نے اپنی بیٹی مریم سے کہا کہ جا کر کے سراغ لگاؤ، پتہ لگاؤ کہ کیا واقعی میں وہ تابوت فرعون کے ہاتھ لگ گیا ہے اور اس نے موسیٰ کے ساتھ کیا سلوک کیا. لہٰذا آپ کی بیٹی جب اس خبر گیری کے لیے فرعون کے دربار میں پہنچی تو انہوں نے دور ہی دور سے سارے معاملات و حالات کو دیکھا کہ کس طریقے سے وہ تابوت ان لوگوں کے ہاتھ لگا، اور پھر انہوں نے اس تابوت کو کھولا اور موسیٰ علیہ السلام کے لعاب دہن کے ذریعے سے اس کی بیٹی نے شفا پائی. یہاں تک کہ فرعون کی بیوی نے حضرت موسیٰ کو اپنا بیٹا بنا لیا. تو غرض کے سارے معاملات جو ہو رہے تھے وہاں، وہ یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی. اب حضرت سیدنا موسیٰ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کو جب بھوک کا احساس ہوا تو آپ رونے لگے، جس کی میں آگے اور تشریح کروں گا. تو اس وقت فرعون بڑا پریشان ہوا کہ کس طریقے سے انہیں تسلی دی جائے، انہیں سمجھایا جائے. لہٰذا فرعون نے حکم دیا کہ شہر کی جو دائیہ ہے، مشہور دائیہ، چونکہ پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ بچوں کو کسی دائی کے سپرد کر دیا جاتا، وہ اس بچے کی پرورش بھی کرتی، اس کو اپنا دودھ بھی پلاتی اور اس کو جو ہے تو بولنا چلنا غرض کہ ہر طریقے سے اس کی تربیت اور اس کی پرورش کیا کرتی تھی. تو
तो फिरौन ने कई दाइयों को बुलाने का हुक्म दिया कि शहर की जो मशहूर दाइया है जो बच्चों को गोद लेती है और उन्हें दूध पिलाती है, परवरिश करती है, ऐसी मशहूर दाइयों को बुलाया जाए। दरबार में उनको तलब किया गया, लिहाजा हर दाई के पास बच्चे को पेश किया गया, मूसा अलैहिस्सलाम को दिया गया, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने किसी के भी दूध को नोश नहीं करना। अल्लाह ताला ने उसी की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि वह हर्रम अलैहि मरादिया मिन कब्ल, कि हमने उसके ऊपर तमाम दाइयों को पहले ही हराम कर दिया। और जितनी दाइयाँ फिरौन ने बुलाई या बुलाने वाला था तो उसकी माँ के अलावा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा के अलावा जितनी औरतें थीं उन सब के दूध को हमने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए पहले ही हराम कर दिया, ताकि मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में उसके लिए कराहत पैदा कर दी गई, नफरत पैदा कर दी गई। जब कोई भी दाई अपना किसान आपको पेश करती तो आप अपना रुख वहाँ से फेर लेते और किसी का दूध आप नोश नहीं फरमाते थे। लिहाजा अल्लाह ने उसी की तरफ इशारा करके फरमाया कि सो हमने उसका जो है उस पर तमाम दाइयों को हराम कर दिया। वह हर्रमना अलैहि, अब यहाँ पर एक साहिब तफसीर बयान फरमाते हैं कि यहाँ तहरीम ब माना मना के है, इसलिए कि छोटे बच्चों और गैर मुकल्लफ पर तहरीम का इतलाक नहीं होता। तहरीम यानी कि मना, यानी जिसे हम मकरूहियत तहरीमी भी कहते हैं, या हरमना से मुराद वो हराम भी है कि जो अल्लाह ताला ने किसी चीज़ को हराम कर दिया। अब चूँकि शरीयत का यह कायदा है, यह उसूल है, यह ज़ाबता है कि शरीयत के तमाम अहकाम ये बाकी और बालिग पर नाफिज होते हैं, तो चूँकि बच्चों पर शरीयत के अहकाम नहीं आते, किसी ऐसे इंसान पर जिसकी अकल ज़ाहिर हो चुकी हो उस पर शरीयत के अहकाम नहीं आते, लिहाजा यहाँ फरमाया वह हर्रमना अलैहि, हमने मूसा अलैहिस्सलाम पर पहले ही हराम कर दिया। लिहाजा ये जो हुर्मत है तो साहिब तफसीरुल बयान फरमाते हैं कि ये सिर्फ मना के हुक्म में, इसलिए कि मूसा अलैहिस्सलाम मिश्की खारगी के आलम में है और बच्चों पर हराम व हलाल का कोई इतलाक नहीं होता, इसलिए वो शरीयत के भी मुकल्लफ नहीं है, इसलिए बच्चों से पूछ नहीं होती। लिहाजा यह हर्रमना से मुराद सिर्फ मना है कि हमने उनको मना कर दिया, या यूं कि मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में उन दाइयों के लिए हमने कराहत पैदा कर दी कि जब भी कोई दाई अपना पिस्तान पेश करती तो आप अपना रुख वहां से फेर लें। लेकिन एक इसकी और बात की तफसील भी आप समझ गए, वह हर्रमना अलैहि, अगर इसको इसके ज़ाहरी माना ही पर रखा जाए कि हर्रमना से मुराद यही है कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम पर उन दाइयों के दूध को हराम फरमा दिया, तो अब यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम की एक अलग शान वाज़े होती, नबी के इल्म गैब का पता चलता, नबी के फहम व फिरासत का अंदाज़ा होता। जैसे कि मैंने कहा कि शरीयत के तमाम अहकाम ये आकिल व बालिग पर नाफिज होते हैं, जो इंसान बालिग हो गया अब शरीयत में बुलूग की जो उम्र है वो मर्द के लिए 12 से 13 साल की है, 12 से 13 14 साल में बच्चा बालिग हो जाता है, इससे पहले वो नाबालिग होता है, या फिर अगर अलामत बुलूग उसमें जब पाई जाए तो वो बालिग कहलाएगा। तो चूंकि अभी मूसा अलैहिस्सलाम शीख़ारगी के ज़माने में अभी बुलूग की मंजिल को नहीं पहुंचे थे और शरीयत दूसरा उस शख्स की तरफ मुतवज्जे होती है जो आकिल हो, अक्ल वाला हो, इल्म वाला हो, जिसको समझ हो, और बच्चों को आम तौर पर समझ नहीं होती, बच्चे सही गलत, हराम हलाल, हक और बातिल, अच्छाई और बुराई में कोई फर्क नहीं कर पाते, इसलिए बच्चों पर भी शरीयत के अहकाम नाफिज नहीं होते। लेकिन अगर इस आयत मुबारका को इसके जाहिरी माना पर रखा जाए, वह हर वन अलैहि,
तो फिर साबित ये होता है कि अगरचे मूसा अलैहिस्सलाम शीरखारनी के ज़माने में है, अगरचे अभी वो बुलूग की मंजिल को नहीं पहुँचे, लेकिन इल्म इरफान की मंजिल साबित हो जाती है कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इल्म फिरासत पहले ही से अता फरमाई, इसलिए कि नबी पैदाइशी आरिफ बिल्लाह होता है। नबी जब पैदा होता है तो वो बचपन ही से साहिब इल्म होता है। नबी की पैदाइश ही कोई आम बच्चों की तरह नहीं होती, आम बच्चे को कोई खबर नहीं होती, लेकिन अल्लाह के नबी जब जमीन पर तशरीफ फरमाते हैं, इस दुनिया में कदम रंजा फरमा होते हैं, तो वो पहले ही से साहिब इल्म और साहिब विरासत हुआ करते हैं। उन्हें पहले ही हर चीज का इल्म है। जब इंसान शऊर की मंजिल में पहुंचता है, जब इंसान बालिग होता है या उसकी उम्र जब जवानी को पहुंचती है और जब उसकी अक्ल काम होती है, जब इंसान की अक्ल कामिल होती है, तो अंबिया अलैहिस्सलाम की जो इल्म है और उनकी जो अक्ल है वो बचपन ही से काम हुआ करती है। अंबिया बचपन ही से शीर खारनी के आलम ही से अकमल मकाम पर पहुंचे हुए होते हैं, कामिल उनकी अक्ल हुआ करती है, पहले ही से हर चीज का शऊर हुआ करता है। तो अंबिया अलैहिस्सलाम आम इंसानों की तरह नहीं होते, उनकी पैदाइश आम इंसानों की सी नहीं होती, बल्कि ये पैदाइशी आरिफ बिंदा हुआ करते हैं। पहले पैदा होते ही अल्लाह इनको इल्म अता फरमाता, क्योंकि इनका कोई उस्ताद होता ही नहीं है, इनका उस्ताद बराहे रास रब्बे कायनात होता है, खुदा खुद इन्हें इल्म अता फरमाता है, इनका कोई दुनिया में उस्ताद नहीं होता। इसलिए बचपन से आरिफ बिंदा पैदा होते, बचपन से ये शिर्क कुफ्र और हर तरह के गुनाहों से पाक होते। यही वजह है कि अंबिया को मासूम कहा गया, बचपन में भी इनसे कोई गुनाह का सबूर नहीं होता, क्योंकि इनकी अक्ल कामिल होती है, बचपन इन्हें शऊर होता है। और क्यों ना हो, जब अल्लाह ताला ने हुजूर की उम्मत में ऐसे औलिया पैदा फरमाए कि वो बचपन से साहिब इल्म पैदा, बचपन ही से साहिब फज़ल पैदा हुए थे, तो फिर ये तो अंबिया अलैहिस्सलाम। मैं ज्यादा वाकियात की तरफ नहीं जाता, इशारतन सिर्फ इशारतन एक आध वाकी की तरफ बात कर देता हूँ, इशारा कर देता हूँ। एक बुजुर्ग रास्ते से गुजर रहे थे, देखा कि एक बच्चा खेल रहा है, छोटा बच्चा था, खेल रहा था। उन बुजुर्गों ने उस बच्चे को सलाम कर दिया, तो उस बच्चे ने पलट करके जब जवाब दिया वालेकुम सलाम, तो उनका नाम भी जिक्र कर दिया। अब वो बुजुर्ग बड़े परेशान हुए, कहने लगे कि मुझे मेरा नाम कहने वो कैसे हुआ, तूने मुझे कैसे जान लिया कि मेरा नाम ये। कहा जो अल्लाह को जानता है वो सबको पहचान। तो जिस नबी की उम्मत में ऐसे बच्चे जन्म ले, क्या एक बुजुर्ग का वाकिया है कि वो रास्ते से गुजर रहे थे, देखा कि एक छोटा बच्चा है जो रो रहा है, सारों कतार रोए जा रहा है। उन्होंने पूछा कि बेटा तुम किस लिए रो रहे हो, कहा कि मैं अल्लाह के खौफ से रो रहा हूँ, मैं जहन्नम के डर से रो रहा हूँ। कहा कि अभी तो तुम बच्चे हो, तुम्हारी खेलने कूदने की उम्र है, तुम एक खौफ और इस चीज़ को तुम कैसे जानते हो। कहा कि मैंने ये सबक अपनी माँ से सीखा कि मेरी माँ जब चूल्हा जलाती है तो वो पहले छोटी छोटी लकड़ियों को चूल्हे में डालती है, और जब आग रोशन हो जाती है, आग बल्द हो जाती है, तब उसमें बड़ी बड़ी लकड़ियां डालती है। बस मैंने यहीं से सबक ले लिया कि कल कयामत के दिन अल्लाह ताला जहन्नम की आग को भड़काने के लिए हम जैसे छोटों को पहले जहन्नम में डालेगा, और जब जहन्नम की आग भड़क जाएगी तब वो बड़े बड़े गुनहगारों को जहन्नम में डालेगा। वो बुजुर्ग रोने लगे, कहने लगे बेटा आज तूने मुझको मारफत का सबक सिखा दिया। तो जिस नबी की उम्मत में ऐसे औलिया पैदा हो कि जो बचपन ही से माँ के शिकम से हाफिज़े कुरान पैदा हो, जो माँ के शिकम से साहिब वली पैदा हो, जो माँ के पेट ही में रह करके ये जान ले कि माँ जो गिज़ाएँ खा रही है, जो दवाएँ खा रही है, उसका असर क्या है और उसका उसकी लज्जत क्या है, उसका टेस्ट क्या है, उसको माँ के शिकम में महसूस कर ले, और जो अपनी माँ के शिकम में रह कर ही अपनी माँ की हिफाजत शरीरों के शर से कर ले, अल्लाह ने ऐसे वली इस उम्मत में पैदा फरमाए। सैयद सरकार उसे पाक नदी अल्लाह का जिनका ये मुबारक मसूद महीना भी इख्तिताम को पहुंच रहा है, बात आइए तब उनकी भी बात हो जाए कि सैयद सरकार उसे पाक रज़ी अल्लाह ताला जिनकी बिशारत
औलिया ने पहले ही दे दी थी, उनसे पहले की औलिया ने 500 साल पहले बिशारतें सुना दी, एक ऐसे ऐसे वली पैदा होने वाले, एक ऐसे गौस पैदा होने वाले हैं, ऐसा बच्चा दुनिया में जन्म लेने वाला जिनकी वलायत के डंके उनके दुनिया में आने से पहले बजते रहे। और मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि कयामत तक आपके नाम का डंका बजता रहे। ये वो गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला ने कि जब आप तशरीफ लाए तो एक मुहर्रम एक रमजान शरीफ थी, आप रात में तशरीफ लाए, यहाँ तक के मुफस्सिरीन फरमाया लिखा मुअर्रिखीन ने कि जब सुबह का वक्त हुआ तो आपने सहरी में वालिदा का दूध नोश फरमा लिया और फिर वही हार के वक्त आपने दूध नोश फरमाया। पूरा दिन आप रोजा से रहे, यहाँ तक के पूरे इलाके में ये बात मशहूर हो गई कि सादात के घराने में ऐसा बच्चा पैदा हुआ है कि जो दिन भर रोजा से रहता है, जो इफ्तार जो सहरी के वक्त दूध पीता है, इफ्तार के वक्त दूध पीता है। तो सैयद सरकार से पाक अभी बचपन का जमाने पहले ही नहीं है इस दुनिया में, लेकिन उस वक्त से सरकार बगदाद के इल्म और फान को देखे कि बचपन में भी आपका रोजा नहीं छूटा, बचपन से आप रोजादार रहे, कितने साहिब इल्म थे और साहिब फिरासत आप थे। मैं अगर सरकार को से पाक की करामात को बयान करना शुरू करूं तो ये फिर मौजू ही अलग चला जाएगा। सरकार बगदाद को फरमाते हैं कि मेरी वालिदा जो गिजाए खाती थी मैं शिकम में उसकी नजक को महसूस कर लिया करता था। एक मरतबा मेरी वालिदा सदका देने के लिए बाहर तशरीफ लाई तो उस फकीर की नीयत बदल गई और उसने मेरी माँ के साथ बदसलूकी करना चाहिए, वहीं से मैंने उनका दिफा फरमाया, माँ के शिकम से मैंने उनकी हिफाजत फरमाई। तो अल्लाह ने जब ऐसे औलिया इस उम्मत में पैदा फरमाए तो सोचे कि जब वलियों की ताकत का ये आलम है, जब वली पैदाइशी आलिम बिंदा होता है, जब वली मातरजात पैदा होता है, मातरजात वली होता है, और उसके इल्म व इरफान और उसके तकवे और उसके तहारत और उसके शरीयत पर अमल का ये आलम होता है, तो फिर नबी तो नबी होता है। तो नबी की शान बड़ी बुलंद होती है। तो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और जलील कदर नबी है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम जब इस खाकदारी की थी पर कदम में रंजा फरमा हुए तो सरकार अलैहिस्सलातु व तस्लीम के दस्ते मुबारक जमीन से लगे हुए थे और आपका सरे मुबारक आसमान की तरफ उठा हुआ था और आपकी जबान पर जारी था ला इलाहा इल्लल्लाह सुभानल्लाहि वल्लाहु अकबर। तो सरकार दुनिया में आते ही अपने रब की हमद सना बयान करते, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 रोज तक अपनी वालिदा का दूध नोश फरमाया, साथ ही हज़रत सोबिया का भी दूध आपने नोश फरमाया। ये हज़रत सोबिया अबू लहब की आज़ाद करदा लौंडी थी जिसे उसने हुज़ूर की वलादत की खुशी में आज़ाद कर दिया था। उसके बाद सरकार सल्लल्लाहु जब दाई हलीमा के सुपुर्द किए गए तो अब देखें यहाँ मौरखीन लिखते हैं कि चूंकि सरकार सल्लल्लाहु के वालिद का इंतकाल हो चुका था लिहाजा आपके सरपरस्त चूंकि आपके दादा थे, लिहाजा उस ज़माने में भी यही रिवाज था कि दाइयाँ आती थी और बच्चों को ले जाया करती थी और उन बच्चों की परवरिश किया करती थी, उन्हें अपना दूध पिलाती, उन्हें सिखाती, पढ़ना लिखना हर चीज़ उनसे उन्हें आगाह कर दी और फिर उसके बदले में जो सरपरस्त होते जो माँ बाप होते वो उस दाई को अच्छी खासी रकम या गल्ला या अनाज वगैरह जो भी होता वो उसको दे दिया करते। तो सरकार जिस वक्त ज़मीन तशरीफ़ फरमा हुए सरकार की वलादत हुई उस वक्त कई बच्चों ने कई लड़कों ने जन्म लिया, लिहाजा कई दाइयों ने आकर के उन बच्चों को ले जाना शुरू किया। सरकार की तरफ बकौल मौरखी कोई दाई मुतवज्जे ना हुई इसलिए कि हुजूर यतीम थे कि यहाँ से क्या माल उजर मिलेगा, यहाँ से भला सामान क्या मिलेगा, इसको ये तो यतीम बच्चा है इसका कफील कोई है नहीं कि जो हमको इसके बदले में कुछ जर दे सके, कोई जर दे सके, माल दे सके, अनाज दे सके, गंदा दे सके, इसलिए कोई दाई ने आपको कबूल ना किया। अब वो सब दाइयाँ बच्चों को ले लेकर के चली गई, सिर्फ हुजूर राबा की रहे और दाई हलीमा जिनकी ऊँटनी बीमार थी और बड़ी सुस्त रफ्तार थी वो सबसे अखीर में तशरीफ लाई। जब उन्होंने गांव में जाकर के मुआयना किया तो पता चला सारे बच्चे जो है तो दीगर दाइयाँ लेकर के चली गई, सिर्फ एक बच्चा अब्दुल मुत्तलिब के घराने में बच्चा हुआ। अब बीबी हलीमा ने सोचा कि चलो आ ही गई हूँ कुछ न सही तब इस बच्चे ही को लेकर के चली चलती हूँ। इस ख्याल से दाई हलीमा
हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम के पास तशरीफ लाए कि हुजूर को ले जाए। लिहाजा अब्दुल मुत्तलिब ने हुजूर अलैहिस्सलाम को आपके हवाले कर दिया। अब ये मुफस्सरीन का कहना है कि दाइयों ने हुजूर को ना लिया और वो दूसरे बच्चों को लेकर के चली गई और बीबी हलीमा ने हुजूर को कबूल कर लिया, लेकिन वो अहले इश्क फरमाते हैं, सूफिया फरमाते हैं कि दर हकीकत हुजूर ने उन दाइयों को कबूल ही ना किया था, हुजूर का इंतजार कर रहे थे बीबी हलीमा। उन दाइयों की क्या औकात थी कि वो हुजूर को कबूल ले जाती और रहमतुल्लिल आलमीन को अपने साथ ले जाती। अरे हुजूर ही ने कबूल न किया कि कोई दाई उनको ले जाए। वो दाइयां इस लायक ना थी कि हुजूर की परवरिश करती। हुजूर ने खुद बीबी हलीमा को पसंद फरमाया ताकि दाई हलीमा आए और हुजूर को ले जाए। और सरकार इस्लाम तस्लीम जब दाई हलीमा के साथ गए तो दाई हलीमा की कोई ये नीयत नहीं थी कि मुझे मालो जर मिलेगा, मुझे यह मिलेगा, बल्कि आपने तो ये ख्याल कर लिया था कि अब ये बच्चा रह गया है, लिहाजा मैं इतनी दूर आ ही चुकी हूं तो अब इसी बच्चे को ले चलती हूं। तो हुजूर ने इतना नवाजा कि बीबी हलीमा से सिमटा ना गया। खुद फरमाती है कि जब मैं आ रही थी मेरी ऊंटनी बीमार थी और जैसे ही मैं हुजूर को लेकर चली मेरी ऊंटनी तंदुरुस्त हो गई। मैं आई तो मेरी ऊंटनी सुस्त रफ्तार थी, जब हुजूर को लेकर चली तो तेज रफ्तार हो गई। यहां तक कि वो जो दाइयां मुझसे पहले गई थी उन सबसे पहले मैं अपने घर पहुंच गई। फरमाती है मेरी बकरियों के थन खुश्क हो चुके थे, उनमें दूध न उतरता था, लेकिन जैसे ही मैं हुजूर को लेकर घर पहुंची तो क्या देखती हूँ कि सारी बकरियों के थन दूध से भर गए। सारी रहमतें और बरकतें बीबी हलीमा के घर सिमट कर चली आई। और क्यों ना आती, क्योंकि रब ने फरमाया मा अरसलनका इल्ला रहमतुल आलमीन, महबूबा सारे आलमों की रहमत है। तो जब रहमतुल आलमीन बीबी हलीमा के घर आ गए तो सारी रहमतें सिमट कर आपके घर आ। इतना हुजूर ने बीबी हलीमा को नवाज दिया, खुद हुजूर ने दाई हलीमा को कबूल फरमाया, उनके दूध को कबूल फरमाया, उनकी परवरिश हुजूर ने कबूल फरमाया। और फिर हुजूर के अदल इंसाफ को देखे कि नबी के इंसाफ का आलम क्या होता है। लोग कहते हैं नबी हमारी तरह बशर है, नबी हमारे जैसे इंसान है, हम नबी की तरह माशाल्लाह। मेरे नबी का अदल इंसाफ बचपन में देखे, जो बात मैंने कही है कि नबी बचपन से आरिफ बिल्ला होता है, नबी बचपन से साहिब इल्म व फिरासत होता है, नबी बचपन से साहिब शरीयत होता है। जब बीबी हलीमा हुजूर को दूध पिलाती तो अपना दाया पिस्तान पेश करती, हुजूर एक पिस्तान से दूध नोश फरमा लेते और दूसरा पिस्तान अपने रजाई बहन भाइयों के लिए छोड़ दिया। ये इंसाफ है हुजूर का बचपन ही से कि अपने छोटे बहन भाइयों का हुजूर ने बचपन से ख्याल रखा, इसलिए कि बीबी हलीमा के और भी बच्चे छोटे दूध शरीफ बच्चे थे जिनको वो दूध पिलाती थी, तो हुजूर एक ही पिस्तान से दूध पीते और दूसरा बहन भाइयों के लिए छोड़ देते। सरकार आरोप फरमाते हैं कि भाइयों के लिए तर के पिस्ता करे उन दूध पीतों के निस्बत पे लाखों सलाम। तो नबी का ये इल्म है कि नबी साहिब इल्म होता है, बचपन ही से नबी गुनाहों से मासूम, हर एक की हक हर एक का हक वो उसको बचपन ही से अता कर देते। तो हुजूर ने अपने भाइयों के हक का कितना ख्याल फरमाया। अंबिया अलैहिस्सलाम की बईसत को अपनी तरह ना समझो। अल्लाह ताला हजरत यहिया अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाता है कि हमने यहिया को जो है तो मजबूत जो है तो किताब होता है, बचपन ही में हमने यहिया को नबूवत अता की। अते ईसा अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए दुनिया में तो आपकी वालिदा मोहतरमा पर इल्ज़ाम लगाया गया, तो आपकी वालिदा ने कहा कि इस बच्चे से पूछो। तो लिहाजा जब आपसे पूछा गया तो आपने कहा कि लोगों मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल, अल्लाह ने मुझको नबी बनाया है और मुझको किताब का इल्म अता फरमाया। झूले गए ईसा अलैहिस्सलाम और झूले में कलाम कर रहे, झूले ही जैसे कह रहे हैं कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मैं अल्लाह का नबी हूँ, अल्लाह का रसूल, अल्लाह ने मुझको किताब भी अता फरमा दी। तो नबी बचपन ही से आरिफ बिल्ला होता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को जब उन दाइयों ने दूध पेश किया तो वह हर रन्ना अलैही, अल्लाह ने वो पहली हराम कर दिया था। तो देखो नबी का इल्म देखो कि अल्लाह ताला ने जब उन औरतों के दूध को मूसा अलैहिस्सलाम पर हराम कर दिया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने हर तरफ से मुंह फेर दिया। किसी दाई का दूध आपने नोश नहीं फरमाया, बता दिया कि नबी बचपन से गैब को जानता है कि किसका दूध हलाल है किसका हराम है।
अब जो लोग नबी को अपनी तरह का बशर कहते हैं, इनसे मेरा एक सवाल कि इनके सामने तमाम जानवरों का दूध ला करके रख दो, गाय का, भैंस का, ऊंट का, यहाँ तक के कुत्ते का, और जो दिगर जानवर है, भैंस मुझे तो गधे वगैरह का दूध सबका ला कर रख दो, इनसे कहो कि पहचान करके बता के दूध कौन सा किसका है। तो ये बगैर जल्दी बता ही नहीं पाएगा कि कौन सा दूध किसका है, इसलिए कि हर दूध का रंग यक्सा होता है, हर दूध का रंग सफ़ेद होता है। अगरचे दिगर अलामात है जो तहकीक से पता चलती है, लेकिन अगर इनसे कहो कि पहली नज़र में बता दे कि ये दूध किसका है, कौन सा दूध कौन से जानवर का है, तो ये हरगिज़ ना बता पाएंगे। इनको तो आप जो कहला दो खा लेंगे, इनको तो हराम बिक दे दो तो खा लेंगे, ये गोश में तमीज़ नहीं करेंगे। इनके सामने गोश पेश कर दो तो कौन सा बड़े का है, छोटे का है, गधे का है, कुत्ते का है, गोश में फ़र्क नहीं कर पाएंगे, बस खाने से मतलब रहता है। तो के दिल मुर्दा हो चुके हैं, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि हराम खा रहा है कि हलाल खा रहा है। अरे तुम दूध में फर्क नहीं कर सकते, तुम शऊर की मंजिल में पहुंच करके, तुम इतने बड़े होने के बावजूद, इल्म रखने के बावजूद दूध में और गोश्त में फर्क नहीं कर सकते, तो फिर नबी को अपने जैसा बशर किस मुंह से कहते हो? नबी तो बचपन से जानता है कि किस दाई का दूध हराम और किसका हलाल। अरे अगर इनके बच्चा पैदा हो उसको कुतिया का दूध पिला दो वो भी पी लेगा, लेकिन नबी की शान देखो कि बचपन ही से पता है कि किसका दूध पीना है और किसका नहीं पीना है। वह हर रंग नाले ही अल्लाह ने पहले ही हराम कर दिया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आदम अलैहि सलाम, आपने आपको अल्लाह ने फरमाया था ला तक़रब हाज़िही शजरा, इस दरख्त के करीब मत जाना। ये जो नहीं थी ये तहरीमी थी, लेकिन आपने अपने इज्तिहाद से इसे तंजी ही जाना। आका करीम सल्लल्लाहु तबारक व सल्लम ने एक मौके पर अपने लिए शहद को हराम फरमा दिया। अल्लाह ने फरमाया कि महबूब आप अपने ऊपर शहद को हराम ना करें, क्योंकि इसमें बेशुमार हिकमतें हैं, इसमें बहुत कुछ जो है तो शिफा है। अगर आप अपने ऊपर हराम कर लेंगे तो महबूब आपकी उम्मत इससे महरूम रह जाएगी, इससे उम्मत जो है तो महरूम हो जाएगी। अल्लाह ने खुद आका करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को इस बात से मना फरमा दी, जबकि नबी का इख्तियार भी साबित हो गया कि हुजूर जिस चीज़ को चाहे हलाल कर दे, जिसको चीज़ को चाहे हुजूर हराम फरमा दे। तो अंबिया अलैहिस्सलाम का मामला हमारी तरह का नहीं होता, वो हमारे तरह के इंसान नहीं होते, या हम नबियों की तरह हरगिज़ नहीं है, ये बचपन से आरिफ बिल्ला पैदा होते हैं। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने मूसा अलैहि सलाम पर जो है तो उसको दूध को हराम, दिगर दाइयों को हराम किया। अब यहाँ पर साहिब तफसीर बयान के हदीस शरीफ नकल करते हैं, फरमाते कि बच्चे को किसी औरत का दूध बेहतर नहीं जब तक कि उसे सालेह करीमतुल असल औरत का दूध न पिलाए, इसलिए कि पागल औरत का दूध सरायत कर जाता है या कम अज कम एक दिन उसका असर ज़रूर है। कभी आज तो ये रिवाज बहुत ख़त्म हो गया, पहले ज़माने में ये रिवाज होता था कि जब बच्चा पैदा होता था तो उसे किसी नेक औरत के पहले उसका दूध पिलाया जाता था, दीगर पाक नेक अच्छी औरतों का, साले औरतों को बुलाया जाता था और उनका दूध पिलाया जाता था, जैसे छठी की रस्म वगैरह पर इस पर, ताकि बच्चे के अंदर अच्छी खसलतें और अच्छी आदतें पैदा हो सकें। अब यहाँ एक मसला और समझ लीजिए कि बचपन में दूध पीने की मुद्दत में, जो 2.5 साल 2 साल जो बच्चे की मुद्दत है, उस मुद्दत में अगर बच्चे ने जिस औरत का दूध पी लिया है उस औरत की किसी भी लड़की से उसका निकाह नहीं हो सकता, क्योंकि अब वो आपस में रजाई बहन भाई, अब उनका रिश्ता नहीं हो सकता, उनका निकाह आपस में नहीं हो सकता, क्योंकि उनका रिश्ता अब आपस में रजाई बहन भाई का हो चुका है। तो बहरहाल यहाँ हिकायत भी आप नकल फरमाते फरमाते कि हज़रत शेख अबू मोहम्मद अलजुयनी रहमतुल्लाह ताला ने अपने घर में तशरीफ़ लाए और देखा कि आपके साहबजादे इमाम अबुल माली रहमतुल्लाह ताला ने को एक अजनबी औरत अपना दूध पिला रही है, लिहाजा आपने उसे झटका दे करके बच्चे को वहाँ से उठा लिया और उसे उल्टा करके उनके मुंह में उंगली दबाई ताकि उनका पूरा दूध जो है तो बाहर निकल आए, लिहाजा उन्होंने मुकम्मल दूध को जो है तो बाहर उगल दिया। और फिर उसके बाद आप फरमाते हैं
कि मुझे इस बच्चे का मर जाना बेहतर है, मगर ये मुझे मंजूर नहीं कि कोई और ऐसी औरत मेरे बच्चे को दूध पिलाए, इसलिए कि दूध तबीयतों पर असर करता है। अब अबुल माली रहमतुल्लाह ताला ने फरमाते हैं कि जब वो बड़े होकर के बहुत बड़े आलिम दीन और बहुत बड़े मुनाजिर बने, तो कभी कभी मुनाजरे के दौरान उन पर घबराहट तारी हो जाया करती थी। तो फरमाते हैं कि ये उसी दूध का असर है कि जो मुझ पर जाहिर होता है। यहाँ से अंदाज़ा करें कि माँ के दूध का असर या औरत के दूध का असर बच्चे की तबीयत पर किस कदर असर अंदाज होता है। इसलिए जो लोग अपने बच्चों को डब्बे के दूध पिलाते हैं, जानवरों के दूध पिलाते हैं या ऐसे वैसे दूध पिलाते हैं, तो वो गौर करें कि वो अपने बच्चों को बचपन ही से किस तरह ढकेल रहे हैं, किस तरफ उनको ले जा रहे, किस तरीके की उनकी जो है तो बचपन ही से परवरिश हो रही है। बहरहाल चूँकि वक्त ज़्यादा हो रहा है, फ़कालत, तो मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने जब ये मामला देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम किसी भी दाई के दूध को कबूल नहीं कर रहे हैं, नहीं पी रहे हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि वो किसी के दूध को कबूल कर ले, दूध को पी ले, तो आप फौरन बोल उठी और आपने फरमाया हल अदुल्लुकुम, क्या मैं तुम्हारी रहबरी ना करूँ, क्या मैं तुम्हारी मदद ना करूं इस बात पर, अहली बै अला अहली बैती, एक ऐसे घर वालों की तरफ, एक ऐसे घर वालों के बारे में कि यकफुलू न हो, जो इस बच्चे की अच्छी तरह से किफालत कर ले, इसकी परवरिश करे, इसकी देखभाल कर सके, इसको जो है तो जो इसकी ज़रूरत है वो इसको दे सके, इसको फराहम कर सके। तो जब आपने ये बात कही तो लिहाजा फिरौन ने पूछा कि कौन औरत है कि जो इसकी परवरिश करेगी। तो एक रिवायत में ये है कि आपने कहा कि मेरी वालिदा इसकी परवरिश करेगी। तो कहा कि क्या तेरी माँ के पिस्तानों में दूध है, उसके सीने में दूध है? कहा है, इसलिए कि मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम की वजह से, इसलिए कि हारून अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम से एक साल पहले पैदा हुए थे और उस ज़माने में पैदा हुए थे जब फिरौन बच्चों को कत्ल नहीं किया करता था। तो चूँकि आप मूसा अलैहिस्सलाम से एक साल बड़े भी थे, इस एतबार से उन्होंने कहा कि मेरी वालिदा के स्थानों में दूध मौजूद है। और एक रिवायत ये है कि आपने फरमाया कि एक ऐसी औरत है कि जिसका बच्चा कत्ल कर दिया गया, लिहाजा साहिब तफसीर बयान फरमाते हैं कि ये रिवायत मुनासिब नहीं है, इसलिए कि इससे आपकी बहन की तरफ झूठ की नस्बत जाती। हाँ, अगर कभी कत्ल से मुराद बच्चे का दरिया में डाला जाना मुराद लिया जाए, तब फिर ये झूठ लाजिम नहीं आता। तो बहरहाल एक रिवायत तो ये है, और एक रिवायत ये कि आपने कहा कि मैं एक ऐसी नेक और साले औरत को जानती हूँ कि जो इस बच्चे की परवरिश भी अच्छी तरीके से कर लेगी और बच्चा भी जो है तो इसके दूध को जो है तो कबूल कर लेगा। लिहाजा और वो उसने एक बात और कही, कहा कि वहुम लहू नासिहून, कि वो उसके जो है तो खैर खा है। तो इस बात पर हामान ने कहा कि ये लड़की जो है इस बच्चे के माँ बाप को पहचानती है, इसलिए कहा है कि वो जो औरत है वो इस बच्चे की खैर खा है, लिहाजा इसको पकड़ लो ताकि ये उसकी माँ बाप का पता बताए, उसके घर वालों का पता बताए। लिहाजा आपकी बहन ने फौरन बात को संभालते हुए कहा कि मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि वो इस बच्चे के खैर खा है, बल्कि कहने का मतलब ये है कि वो फिरौन के खैर खा है। फिरौन चूँकि बादशाह था और बहसियत रियाया उसके घर वाले फिरौन के खैर खा थे, इसलिए आपने कहा कि मेरी मुराद फिरौन से है कि वो जो औरत है, वो जो घर वाले हैं, जो इस बच्चे की परवरिश करेंगे, वो फिरौन के खैर खा है। लिहाजा जब फिरौन ने इस बच्चे को अपना बेटा बना लिया है, तो अब वो इस बच्चे की भी परवरिश अच्छी तरीके से अंजाम देगी। लिहाजा जब आपने अपनी बात की तशरीह कर दी, तब जाकर के आपकी जान की रिहाई हुई। और फिर कहा गया कि अच्छा, फिरौन ने कहा ठीक है, तुम उस खातून को बुला करके ले आओ। लिहाजा आपकी बहन अपनी वालिदा के पास आई और आपका सारा माजरा बयान किया और कहा कि आपको फिरौन ने दरबार में तलब किया है। आपकी वालिदा फौरन तैयार हुई और जैसे ही आप दरबार में पहुंची, तो आपने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के गोद में, उसके हाथों में है और आप रो रहे हैं। बज़ाहिर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि आप रो रहे हैं।
लेकिन यहाँ मैं एक चीज़ अर्ज करूँ, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारे फरमाते हैं कि बच्चा जब शीरखारगी के ज़माने में छोटा बच्चा जो होता है जब वो रोता है तो उसे बुरा ना कहो ना उसे मारो, इसलिए कि वो अल्लाह का जिक्र करता है। छोटे बच्चे जब रोते हैं तो सरकार फरमाते हैं कि वो अल्लाह का जिक्र करते हैं। अब हुजूर ने ये बात आम बच्चों के लिए फरमाई और नबी तो ख़ास है, तो फिर नबी का रोना किसी भूख के सबब से नहीं है बल्कि वह अल्लाह की याद के सबब से। मूसा अलैहिस्सलाम अगरचे बज़ाहिर रो रहे, लोगों ने समझा के रो रहे, लेकिन दर हकीकत वो अपने रब को याद फरमा रहे। अरे जब अल्लाह ताला ने इस उम्मत में ऐसे औलिया पैदा फरमाए कि जो कई कई दिनों तक बगैर खाए पिए रह सकते हैं, तो अम्बिया की शान तो बड़ी निराली है। अगर वो चंद दिन माँ से दूर रहे, दूध ना मिले, तो वो उस भूख के सबब से नहीं रोते हैं बल्कि वो रब की याद में रोते हैं, वो अपने रब को याद करते हैं। तो बहरहाल जैसा कि मुफस्सरीन ने लिखा कि मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन की गोद में थे, फिरौन भी बड़ा परेशान था क्योंकि उसकी बीवी बड़ी परेशान थी क्योंकि बच्चा किसी का दूध कबूल नहीं कर रहा था। इसलिए जैसे ही आपकी वालिदा आई और आपने अपनी वालिदा की खुशबू को महसूस किया, नबी की कुव्वत सामने में देखे कि वो किस तरीके से सुनते हैं, सूंघ लेते हैं, उनकी कुव्वत भी अतः याकूब अलैहिस्सलाम का किस्सा भी कुरान में मौजूद है। उधर से यूसुफ अलैहिस्सलाम का जुब्बा लेकर के भाई मिस्र से चले और इधर याकूब अलैहिस्सलाम ने कनान में बैठे बैठे खुशबू को महसूस कर लिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही महसूस किया कि वालिदा तशरीफ ले आई है और फिरौन ने आपको आपकी वालिदा के पास दिया, फौरन लपक करके आपने वालिदा के दूध को कबूल फरमा लिया। फिरौन इस मंजर को देखकर बड़ा हैरान हुआ, कहने लगा कि खातून तुम कौन हो कि बच्चे ने फौरन तेरे दूध को कबूल कर लिया। मैंने शहर की बड़ी बड़ी मशहूर दाइयों को बुलाया, बड़ी बड़ी ऐसी हदलन औरतों को बुलाया कि जिनके दूध को बच्चे पीते हैं, और जो है तो उनके दूध को इस बच्चे ने कबूल न किया, किसी के दूध को लिया, सबकी तरफ से अपना मुंह फेर लिया, लेकिन तुझ में क्या बात है कि इस बच्चे ने तेरे दूध को कबूल कर लिया। तो आपकी वालिदा ने जो जवाब दिया फरमाती है कि मैं एक पाकीज़ा औरत हूं, मैं एक नेक खातून हूं, मेरे बदन से कुदरती तौर पर खुशबू आती है और मैं अच्छी खुशबू का भी इस्तेमाल करती हूँ, और जो है मेरा दूध बड़ा पाकीज़ा है, खुश जायका है। मैंने आज तक जिस बच्चे को भी पिलाया है उस बच्चे ने इस दूध को कबूल किया है, इसलिए इस बच्चे ने मेरे भी दूध को कबूल कर लिया। तो आपने हिकमत के साथ इस बात को बयान कर दिया। बहरहाल इस बात से एक चीज़ ये भी समझ में आती है कि औरत के दूध का असर बच्चों पर किस कदर पड़ता है। औरत अगर नेक और पाकीज़ा हो, सालेह औरत हो, बावजू हो करके अगर वो बच्चे को दूध पिलाए तो फिर बच्चे फर्मा बरदार पैदा होते हैं, बच्चे वली पैदा होते हैं। और जब माओ की गोद इस चीज़ से खाली हो जाए, जब माए बेवजू हो करके हालत जनाबत में भी दूध पिला दे, या माए अपने बीवियों को देख करके दूध पिलाए, सीरियलें देख करके बच्चों को दूध पिलाए, आज मोबाइल हाथ में लेकर के क्या कुछ उस पर नहीं देखा जाता है, और ऐसी सूरत में जब वो बच्चों को दूध पिलाती है तो फिर उसका असर भी बच्चे पर वैसा ही होता है। आजकल की औलाद नाफरमान भी इसीलिए होती है कि जब माँ बाप फरमा बरदार नहीं है, जब इनके अंदर रब और रसूल की अताअत का जज्बा नहीं है, तो फिर औलाद भी इनकी नाफरमान होती है। और जब माँ बाप खुद रब के फरमा बरदार हो, हुजूर की शरीयत के ताबेदार हो, जब माँ बाप वजू हो करके और जो है अपने बच्चे को दूध पढ़ते हुए दूध पिलाए, तो फिर ऐसे बच्चे साले पैदा होते हैं, नेक बनते हैं, वली बनते हैं, अल्लाह ताला उनसे खैर के कामों को अंजाम देता है। इसलिए ख्वातीन को भी चाहिए कि वो अपने आप को पाक और साफ रखे, अपने आप को हमेशा बावजू रखे, खास करके शीरखारगी के बच्चे के ज़माने में जबकि वो बच्चों को दूध पिलाती है, ताकि बच्चे पर उसके दूध का अच्छा असर पड़े। और इस वाकये से एक सबक हमें यह भी मिलता है कि हम हराम व हलाल की तमीज़ हर हाल में रखें।
ये अम्बिया अलैहि सलाम है जो बचपन से हमें सबक दे रहे हैं, जिनकी शीर खारगी का ज़माना हमें ये बता रहा है कि मैं तो अभी बचपन के आलम में हूँ, अभी तो जवान भी नहीं हुआ, अभी तो बालिग भी नहीं हुआ, तब से तकवे का ये आलम है कि आपने हराम दूध को नोश नहीं फरमाया। और आज हमारी कैफियत ये है कि हम हराम और हलाल की कोई तमीज़ नहीं करते, कोई परवाह नहीं करते, सूद का भी आ रहा है तो खा रहे, दो नंबर का भी आ रहा है तो खा रहे हैं, जैसा भी मिल रहा है खा रहे। तो इस बात से हमें सबक लेना चाहिए कि हमें हराम से बचना है और हलाल की तरफ रग़बत करनी है, क्योंकि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो जिस्म हराम पर पला होगा उसका ठिकाना जहन्नम। तो इसलिए हलाल खाए ताकि जिस्म के अंदर जो ताकत और कुव्वत पैदा हो, जो जज्बात पैदा हो, दीन के लिए सर्फ हो चुके हो सके। लेकिन जब इंसान हराम खाता है तो दिल फिर उसका मुर्दा हो जाता है, और फिर जब दिल मुर्दा होता है तो उस पर नसीहतें भी असर नहीं किया कर। तीसरे बार हम लेता हूँ तो हराम से बचे और हलाल की तरफ रगबत करे। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला एक मरतबा आपके ग़ुलाम ने आपके दूध पेश किया, लिहाजा आपने बग़ैर ख्याल किए कि मेरा चूँकि ग़ुलाम दूध लाया है, आपने पी लिया। लेकिन पीने के बाद आपको ख्याल आया, आपने पूछा कि ये दूध तुम कहाँ से लाए हो? कहा कि मैंने फला फला लोगों की किताबत की है, कुफार और मुशरिकीन के, या किसी का उसने ज़िक्र किया कि मैंने उनकी किताबत की, उनके यहाँ कुछ लिखा पढ़ा जिसके बदले में उन्होंने मुझको ये दूध दिया जो मैंने आपको पेश किया। इतना सुनते ही फौरन आपने अपनी उंगली मुंह में डाली और सारा दूध जो है तो उगल दिया। और फिर अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करते कि मौला करीम मैंने बेख्याली में इस दूध को पी लिया, अब जो दूध मेरी शिरियानों में चला गया है, जो मेरी रगों में चला गया है, उसके लिए मैं तुझसे माजरत खा। अब देखिए शरअन उस दूध पर कोई हुक्म नहीं नाफिज हो रहा था, शरअन वो आपके लिए हलाल भी था, इसलिए कि आपके ग़ुलाम ने आपको हदियतन पेश किया था और उस ग़ुलाम ने उसको मेहनत के ज़रिए, उजरत के ज़रिए हासिल किया था। लेकिन चूँकि उसकी वो मेहनत चूँकि कुफार और मुशरिकीन की किताबत में सर्फ हुई थी, इसलिए सिद्दीक अकबर का तकवा देखे कि आपने उस दूध से भी परहेज़ फरमाया और उसे अपने अंदर से उगल दिया। तो क़ुरान ने फरमाया वो सैय जुन्नबुहन अतका, कि यह सबसे बड़ा मुत्तकी है, ये जो सिद्दीक अकबर है ये सबसे बड़ा अतका है, सबसे बड़ा मुत्तकी जो जहन्नम से बहुत दूर रखा जाएगा। तो ये सिद्दीक अकबर का तकवा है कि आपने ऐसे दूध को भी पसंद नहीं फरमाया। और आज हम इनके नक्शे कदम पे चलने का दावा करते हैं, हम हुजूर की उम्मत होने और हुजूर के आशिक होने के दावे करते हैं, लेकिन हराम और हलाल में कोई तमीज़ नहीं करते। हराम की चीज़ भी है तो उसी पर भी फाते दे दो बोले ज़्यादा। याद रखिए अगर कोई चीज़ हराम की कमाई से है तो फातिया देने से वो हलाल नहीं हो जाती, फातिया पढ़ देने से वो हलाल नहीं हो जाता कि वो खाना आपके लिए हलाल हो गया। अगर सूद का पैसा है, हराम का पैसा है, दो नंबर का पैसा है, गलत तरीके से कमाया हुआ है और कोई इस पर फातिया दिलवा दे उस खाने पर, तो इससे वो खाना हलाल नहीं हो जाता। तो इन चीज़ों को मसाइल को समझे और अपनी ग़िज़ा पर, अपने लुक़मे पर पूरी पूरी नज़र रखे, इसलिए कि इंसान के लुक़मे का असर उसकी खसलतों पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। इंसान जैसा लुकमा खाता है वैसा ही असर उसके जिस्म पर जाहिर होता है, उसके किरदार में जाहिर होता है, उसके लहजों में, उसकी बातों में जाहिर होता है। लिहाजा अपने अखलाक को पाकीज़ा करें, हलाल खाए ताकि जिस्म के अंदर जो अखलाक पैदा हो, जो कुव्वतें पैदा हो, वो सब दीन के लिए सर्फ हो सके, नेक हसलतें पैदा हो सके। अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब पाक साहिब सद के तुफ़ैल हम तमाम को अमल खैर की तौफीक अता फरमाए। चूँकि मसाइल का सिलसिला भी शुरू है, इस ज़िम्न में पिछले हफ्ते तहारत से मुतालिक तीन मसले हमने समाअत किए थे, आज फिर तीन मसाइल को समाअत कर लें। अगर सजदा करने में कुर्ता व कमीज का दामन वगैरह नजिस जगह पर पढ़ते हो तो हर्ज नहीं। कोई शख्स नमाज पढ़ रहा है और उसके पीछे अगर निजासत पड़ी हुई है और कुर्ता चूँकि कभी कभी बाज़ अवकात जिसका बड़ा होता है तो वो पीछे से हवा के ज़रिए से उड़ करके पीछे होता है, तो अगर कभी वो नजिस जगह पर पड़े तो इससे नमाज में कोई फ़र्क नहीं आता। हाँ लेकिन एक चीज़ समझ लें कि अगर वो जगह तर है और उसकी वजह से कपड़ा तर हो गया, कपड़े में वो निजासत आ गई, तो फिर नमाज पर उसका असर पड़ेगा।
अगर कभी वो तिहाई से ज़्यादा जो लग गई तो फिर उसकी नमाज फासिल हो जाएगी। इसी तरह अगर नजिस जगह पर इतना बारीक कपड़ा बिछा करके नमाज पढ़ा कि जो सतर के काम नहीं आता तो फिर उसकी नमाज नहीं होगी। अगर किसी ने बहुत बारीक कपड़ा है कि अगर उसको पहने तो उससे बदन के आज़ा नज़र आते हैं, ऐसे पतले लिबास भी आज चल चुके हैं, वो औरतों के लिए भी एक मसला है कि औरतें जो है तो जब नमाज़ पढ़ती है तो अगर इतना बारीक दुपट्टा, इतना पतला दुपट्टा ओढ़ करके नमाज पढ़ी कि जिसकी वजह से बालों की सेहाई नज़र आ गई, उसके बालों की चमक नज़र आ गई, तो उसकी नमाज फासिल हो जाए। तो औरत आजकल तक फैशन चल चुका है, चाहे मर्द हो या औरत हो, औरतें भी ऐसे तंग लिबास पहनने लगी है, ऐसे लिबास पहनने लगी कि माजल्ला उनके बदन की रंगतें नज़र आती है, बदन के आज़ा उमटकर आते हैं। मर्दों ने भी ऐसे लिबास पहनना शुरू कर दिए कि मखसूस आज़ा माजल्ला उमट करके आते हैं, तो ऐसी सूरत में नमाज मकरूह होती है और बाज़ औक़ात मकरूह तहरी में बाज़ औक़ात फासिल भी हो जाते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल रखें। तो कपड़ा जो है अगर इतना बारीक था कि उससे बदन के आज़ा झलक करके आ जाते हैं, ऐसे कपड़े को नजिस जगह पर बिछा करके नमाज पढ़ा तो उसकी नमाज नहीं होगी। अलबत्ता अगर कोई मोटी चीज़ है, कोई कांच है, उसको रख दिया और उसके ऊपर नमाज पढ़ी तो अगरचे नजासत नज़र आ रही है लेकिन उसकी नमाज हो जाएगी, नमाज में फिर कोई कराहत नहीं है। अगर मोटा कपड़ा नजिस जगह पर बिछा करके नमाज पढ़ी और वो निजासत खुश्क थी तो नमाज हो जाएगी, लेकिन अगर निजासत पतली थी, ऐसी थी कि जो कपड़े में जज्ब हो गई, तो अब वो निजासत कपड़े में जज्ब होने की वजह से वो कपड़ा नापाक हो गया, अब वो नमाज जो है तो उसकी फासिल हो जाएगी। हाँ, अगर कभी उस कपड़े के अंदर निजासत का असर आ गया, उसकी बू आ गई, उसकी रंगत आ गई, वो कपड़े की कैफियत बदल गई, कपड़ा नापाक हो गया, नजिस हो गया, अब उस पर नमाज अगर पढ़ी तो नमाज नहीं होगी। ये जो मसाइल है तो मजबूरी की हालत में है, या किसी ने बेख्याली की हालत में कर लिया, या घर में बच्चे ने पेशाब पैखाना कर दिया, ख्याल नहीं था, इसने ध्यान नहीं दिया, उसी के ऊपर बिछा कर पढ़ लिया, तो ऐसी हालतों में, ऐसी सूरतों में इन मसाइल का ख्याल रखे, अपनी नमाजों को दुरुस्त करे। अल्लाह तबारक व तआला हमको शरीयत मुतहरा के मुताबिक नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।